नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई। छींक केवल सर्दी या जुकाम के वक्त नहीं आती, छींक कई बार धूप में भी निकलने से आ जाती है। चौंकने की जरूरत नहीं है, ये सच है। आज इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं छींक से जुड़ी कुछ ऐसी बातें जो आपको शायद नहीं पता होंगी। कई लोगों को आईब्रो बनवाने के दौरान भी छींक आती है। आईब्रो को शेप देने के दौरान जब आईब्रो के बाल निकाले जाते हैं तो कई लोगों को छींक आ जाती है। ऐसा होना बिल्कुल लाजमी है। दरअसल आईब्रो के ठीक नीचे जो नस होती है वो सांस नली से जुड़ी होती है। ऐसे में आईब्रो बनाने के दौरान जब इस नस पर किसी भी प्रकार की गतिविधि होती है तो छींक आती है। नींद में कभी भी छींक नहीं आती। अगर कोई इंसान सो रहा है और वो छींक देता है तो समझ जाइए कि वो सोने का नाटक कर रहा है। दरअसल सोने के दौरान शरीर के साथ छींक से जुड़ी नसों को भी आराम मिलता है, जिस कारण सोने के समय कभी भी छींक नहीं आती। या फिर ऐसा कह सकते हैं कि सोने के वक्त छींकना नामुमकिन है। सामान्य तौर पर छींक की वजह सर्दी जुकाम को माना जाता है, लेकिन कई बार धूप की वजह से भी छींक आती है। कुछ शोधों के अनुसार तेज धूप के कारण छींक की नसें सक्रिय हो जाती हैं, जिससे बिना मौसम के धूप में खड़े रहने या चलते वक्त भी छींक आ जाती है। अगर आपकी नाक में कुछ फंस जाता है तो भी छींक आ जाती है। दरअसल छींकने का संबंध दिमाग की उन नसों से होता है जो दिमाग को संकेत देता है कि नाक में कुछ फंस गया है और उसे छींक के द्वारा तुरंत बाहर निकालो, और इस संकेत के तुरंत बाद ही छींक आती है। कई शोधों के अनुसार कई छींकों में अंतर होता है और सभी प्रकार की छींक के पीछे अलग अलग तरह के सिग्नल जिम्मेदार होते हैं। छींक इम्यून सिस्टम को मजबूत कर प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। कई शोधों में इस बात की पुष्टि की गई है कि छींकने से शरीर के हानिकारक कीटाणु बाहर निकल जाते हैं, जिससे इम्यून सिस्टम मजबूत बनता है और इन हानिकारक कीटाणुओं से बचा जा सकता है। हेल्दी लाइफ के लिए छींक का आना बहुत जरूरी है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। हम जल्द लौटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ। तब तक के लिए जुड़े रहिए बोल्ड स्काई से।